बहुत ही प्यारी आवाज़ आ रही है चिड़िया की, देखो। डॉगी भाई साहब, हाय। उसको बोलते हैं प्रकृति का स्पर्श। क्या यहाँ पे लड़ाई होने वाली है कुत्तों की? इधर की अलग ही खुशबू आ रही है यार। खुशबू तो है और काफ़ी सुंदर नज़ारे। बीच बीच में कपल्स भी बैठे हैं, वीडियो बंद करना पड़ेगा। सी ओए, क्या मज़े। किधर किधर